friends, let's draw a parrot in simple steps. See. उसके लिए हमें 22 सबसे पहले लोग लिखेंगे और हम लोग ये बीच के गैप को जोड़ते हैं और ये वाली को थोड़ा बड़ा कर देते हैं। क्योंकि ये हमारी टहनी बनेगी जिसमें तोता बैठेगा और हम लोग ऐसे ओवल बना के ऐसे लाइन नीचे खींच देंगे, फिर यहाँ पे हम लोग ओवल बनाएंगे, फिर ऐसे हम लोग बना देंगे और ऐसे हम लोग तोते के फिंक्स बना देंगे यानी कि पंख। अब हम लोग तोते की चोंच बना देंगे यानी कि बिट। और फिर हम लोग जहाँ आँख तोते की बना और जहाँ हम लोग ऐसे पैर बना देंगे। और पैर बनाने के बाद हम लोग इसकी तेल बनाएंगे और हम लोग ये बाहर वाले हिस्से से ऐसे एक नीचे लाइन लाएंगे और अब इसके अंदर वाले हिस्से से हम एक और लाइन लाएंगे और फिर ऐसे हम लोग बना देंगे। पर टहनी में बैठा है, ये तो टहनी में बैठे तो यहाँ की तो पूंछ दिखेगी नहीं, तो हम लोग इसको ऐसे मिटा देंगे। जो खराब हुए पूंछ को ऐसे जोड़ देंगे, इसको भी हम लोग ऐसे ऐसे मिटा देंगे और हम लोग इसके पैरों को ऐसे ठीक कर लेंगे। ऐसा करने के बाद हम लोग इसको ऐसे जोड़ देंगे। हमारा पैर तैयार। देखिए तोता क्या बोल रहा है, देखिए तोता क्या बोल रहा है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। थैंक यू।